वाह गाइस, ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। ये देखो सब लोग कुर्सी पे बैठे और खड़े देख रहे हैं। ये देखो बेबी, वो बेबी की मॉम, वो देखो ये छोटे छोटे बेबी ये कुर्सी पे बैठे क्या देख रहे हैं चेयर पे। वो छोटा बेबी देखो एक पहाड़ के ऊपर बैठा ऊपर से देख रहा है। वाह, ये देखो मोटू पतलू, और यहाँ पे देखो कितने सारे, ये देखो मिलिट्री मैन, ओ ये कैप्टन अमेरिका और स्पाइडरमैन। और ये देखो गाइस, यहाँ पे मोटू पतलू और ये कैप्टन अमेरिका स्पाइडरमैन। ओ ये देखो ये कैप्टन, ओ कितने सारे यहाँ पे लड़ाकू हैं। और देखो ये देखो सब लोग क्या देख रहे हैं। ओ ये देखो यहाँ पे ब्लैक मैन और ये हल्क, देखो इनकी लड़ाई हो गई है क्या। ओ ये कुश्ती होने जा रही है। अच्छा, वही सब लोग देख रहे हैं। चलो देखते हैं कौन जीतेगा। चलो चलो हल्क तुम इसको, ओ ये देखो ब्लैक कमांडो को गिरा लिया है, ब्लैक मैन को। ओ ये पेटमैन, ओ उठ जा जल्दी। ये देखो कौन जीतेगा इसमें। ये देखो वाह गाइस, ये देखो दोनों लड़ रहे हैं, कुश्ती हो रही है। ओ ये देखो गिरा दिया है। ओ देखो ये ब्लैक मैन ने गिरा दिया है हल्क को। ओ हल्क देखो, ये देखो कैसे गुस्सा कर रहा है। ओ ये देखो इसके ऊपर चढ़ गया। ओ नो, कौन जीतेगा इसमें। ओ इनकी लड़ाई हो रही है। ओ नो, ये देखो यहाँ पे देखो सब लोग देख रहे हैं। और ये देखो बेबी की मॉम देखो पैसा लाई है, ये पैसा देगी इनको अभी जो जीतेगा। ओ इसमें कौन जीतेगा, देखो ये कौन ताकत, ये देखो ओ ये तो किसी को छोड़ नहीं रहे हैं, ये एक दूसरे को गिरा रहे हैं। ओ नो, ये देखो हल्क ने गिरा लिया है। ओ ये देखो इसका देखो क्या हाल बना दिया। ओ ये देखो अब ये इसको गिरा लिया। ओ नो, ये देखो बहुत तेज कुश्ती हो रही है। चलो जल्दी दोनों लोग इसको गिराओ। हटो हल्क, तुम बहुत ताकतवर हो और ये कमज़ोर है क्या। ये इसको, ओ नो, ये तो इनके देखो ये कपड़े उतर गए हैं। ओ इनका एक हाथ भी ऊपर हो गया है, ये हार गया है। हल्क अब उठ जाओ, तुम जीत गए हो। वाह, ये देखो सब लोग तालियां बजाने लगे। वाह, हल्क देखो कैसे, ये देखो वाह बॉडी बनी है। हल्क तो बहुत मजबूत है, ये देखो वाह वाह कितना डेंजर है हल्क। और ये तभी जीत जाता है, ये ताकतवर है। वाह, ये देखो हल्क ने लड़ाई जीत ली है और ये ब्लैक मैन अभी गिरा पड़ा है, इसको बहुत चोट आई है। चलो कोई बात नहीं, तुम उठो और तुमको हम अभी हॉस्पिटल ले चलते हैं। ये देखो एक हाथ उठाए है अभी भी, और ये हल्क जीत गया है। और ये देखो मॉम के पास पैसा है, ये पैसा अब हल्क को दे देते हैं। चलो हल्क तुम ये पकड़ो पैसा, ये तुम्हारा हुआ। ओ नो, तुम तो गिर जा रहे हो, क्या लड़ाई जीते हो। और ये यहाँ पे स्पाइडरमैन की, और अभी देखो कुश्ती करवाते हैं ये कैप्टन अमेरिका से। ये देखो आ गए दोनों। वाह कैप्टन अमेरिका, तुम तो पहले से ही गिर जाते हो, स्पाइडरमैन से डरते हो क्या, नहीं डरना चाहिए। और ये स्पाइडरमैन है, तुम तो कैप्टन अमेरिका हो, तुम पहले से ही डर जाते हो। चलो ये देखो गिरा दिया है, और ये देखो हल्क के ऊपर गिर गए हैं। अब ये चारों मिलके हल्क को मार रहे हैं। वो चलो हल्क को उठाओ। ये देखो कैप्टन अमेरिका और स्पाइडरमैन, तुम ये देखो सबसे ऊपर हो जाओ। ओ तुम तो स्पाइडरमैन हो, तुम कहीं भी जा सकते हो। हल्क को गिराओ जल्दी, सब लोग देखो हल्क चिल्ला रहा है। वो हल्क तो रोने लगा। हटो सब लोग हट जाओ जल्दी। और ये वाला अब सबको छुड़ा देगा। चलो तुम चलो जल्दी सबको छुड़ाओ, ये सब लोग लड़ाई कर रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, चलो हटो हल्क को हटाओ। चलो ये देखो हल्क को उठा लिया है, ये देखो। अब ये देखो हल्क उठ गया, उठ जाओ हल्क। वाह, हल्क तो बहुत ताकतवर है, और ये भी ताकतवर है, कैप्टन अमेरिका भी ताकतवर है।
सब लोग खड़े हो जाओ, कोई बात नहीं। ये देखो स्पाइडरमैन और ये ब्लैकमैन। देखो वाह, देखो कितना अच्छा अब लग रहा है, लड़ाई नहीं करते, लड़ाई गंदी बात होती है। और ये देखो ब्लैकमैन एक यहाँ पे है और ये देखो कितना अच्छा है इसका। ये देखो किसी से लड़ाई नहीं करता है। वाह गाइस, यहाँ देखो सब लोग कितने खुश हैं। वीडियो को जल्दी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय।